بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون محترم سامعین بزرگان دین نوجوان ساتھی ہو دینی ماں اور بہن ہو سب سے پہلے تو ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں اس نے ماہ رمضان کے پہلے ہم تمام ساتھیوں کو اپنے گھر میں بیٹھ کر کے رمضان کے متعلق کچھ باتیں کہنے سننے سمجھنے سمجھانے کا موقع عطا فرمایا یہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے انعام ہے اس پر ہم سب کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے پھر اس کے بعد ہم دائرۃ الاوقاف الشارقہ کے شکر گزار ہیں کہ الحمدللہ انہوں نے ہم اردو جاننے والوں کے لیے مسجد میں یہ پروگرام متعین کیا مقرر کیا اوقاف کی طرف سے اس کو جاری کیا صرف اس بنا پر کہ اردو جاننے والے حضرات جو یہاں امارات میں اب رہتے ہیں ان کو بھی ماہ رمضان کے متعلق کچھ سیکھنے سکھانے کا موقع مل جائے اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے اوقاف شارکہ پر اور اہل شارکہ پر حکومت شارکہ پر کہ اللہ تعالیٰ ان سے دین کا کام بہت ہی زیادہ اور بڑے ہی اچھے انداز میں لیتا ہے آپ جانتے ہیں دینی ماحول دینی دعوت و تبلیغ الحمدللہ جو چیز اللہ تعالیٰ نے شارقہ اوقاف میں دیا ہے وہ پوری خلیج میں کہیں نہیں الحمدللہ آپ لوگ شاید جانتے ہوں کہ کم سے کم 50 مسجدیں ایسی شارقہ کے اندر ہے جہاں سننے والے اور سمجھنے والوں کی زبان میں خطبہ دیا جاتا ہے کوئی معمولی چیز نہیں اتنی تو آپ کے اپنے ملک کو مسجدیں نہیں ملتی کہ اتنا خطبہ ہو رہا ہو اس طرح سے یہ اللہ رب العالمین کا بڑا فضل و کرم ہے حکومت شارقہ پر ہم دعا کرتے ہیں سب سے پہلے شیخ سلطان اس کے بعد تمام ان کے ساتھی اور اوقاف شارقہ کے ذمہ دار اور مسئولین کو کے حق میں دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ صحت اور عافیت میں رکھے امن و امان عطا کرے اور ہمیشہ ان سے دین کا کام ایسے ہی بلکہ اس سے زیادہ بھی لیتا رہے جی ہم نے ماہ رمضان کے متعلق چند باتیں جو ہمیں پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور اوقاف نے ہمیں مکلف کیا ہے ان میں آئیں سب سے پہلے شروع کرتے ہیں جس کو کہا جاتا ہے استقبال رمضان یعنی رمضان چند دن باقی رہ گئے ہیں رمضان سے پہلے پہلے ہمیں کیا کیا تیاریاں کر لینا چاہیے کہ رمضان شروع ہو تو ہم اپنے آپ کو رمضان سے فائدہ اٹھانے کے لیے بالکل تیار رہیں یہ سب سے پہلی چیز ہے جو آج آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں اسی کو استقبال رمضان کہا جاتا ہے یا کسی بھی نام سے کہیں خلاصہ یہ ہے کہ رمضان سے پہلے ہمیں رمضان کے لیے کیا تیاریاں کر رکھنا چاہیے
इसमें कोई शक नहीं, एक तैयारी तो ऐसी है जो सारे रोजेदार रखते हैं, वो क्या है, रमजान के दो चार दिन पहले ही से रमजान के लिए पूरे राशन भरा लेते हैं, गोश्त के दुकान से गोश्त खरीद लेते हैं, हफ्ते भर क्या पूरे महीने भर का अल्लाह अकबर एक तैयारी तो सभी करते हैं, लेकिन यहां जो मामला है वो तैयारी नहीं, दीनी एतवार से हम क्या तैयारी करते, हमें क्या करनी चाहिए। तो उसमें हैं तो बहुत सारी बातें, हम आपके सामने चंद बातें रखते हैं, उनको गौर से सुने और अपने अंदर उनको पैदा करने की कोशिश करें। नंबर एक, सबसे पहले हम लोगों को तौबा इस्तिगफार कर लेना चाहिए। क्यों? अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये मुकद्दस महीना जो आ रहा है ये मगफरत का है, बख्शिश का है, तो हमें भी चाहिए कि तौबा इस्तिगफार करके पहले इस माह में हम दाखिल होने की कोशिश करें। इसीलिए किताबुल्लाह सुन्नत रसूल में तौबा इस्तिगफार की बड़ी तरगीब और बड़ी रगबत दिलाई गई है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बुल आलमीन फरमाते हैं वतूबू इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मुमिनून लअल्लकुम तुफ्लिहून। ऐ मोमिनो, तुम सब के सब को चाहिए कि तौबा करे, छोटा बड़ा, अमीर गरीब, मर्द औरत, जितने भी हैं सबको तौबा करनी चाहिए। क्यों? लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पाओ, कामयाबी तुम्हें नसीब हो। ये बड़ी अहम आयत है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन वादे कर दिया कि कामयाबी के लिए, फलाह पाने के लिए क्या जरूरी है, तौबा इस्तिगफार। वतूबू इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मुमिनून लअल्लकुम तुफ्लिहून। ऐ मोमिनो, तुमको चाहे कि सब के सब तौबा इस्तिगफार करें, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पाओ। माह रमजान एक अदीम तरीन मकसद लेकर के आता है, रमजान करीम जिस मकसद के तहत आता है उस मकसद में भी कामयाबी अगर हम चाहते हैं तो रमजान से पहले तौबा इस्तिगफार कर लें। रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा असा रब्बुकुम أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار। पूरी आयत सूरह तहरीम की रब्बुल आलमीन ईमान वालों को खास तौर से फरमा रहे, ए ईमान वालों, तुम अल तौबा करो, तौबतुन नसूह करो, खालिस तौबा, तौबतुन नसूह। ये ऐसी आयत है जिसमें तौबतुन नसूह का हुक्म दिया गया। तौबतुन नसूह किसको कहते हैं? तमाम अहले इल्म बल्कि अक्सर अहले इल्म कहते हैं तीन चीजें इंसान अगर तौबा करता है, अपनी तौबा में तीन चीजें अपने अंदर पैदा कर ले तो उसको क्या कहा जाता है? तौबतुन नसूह। अब जरा गौर से सुने वो तीनों चीजें। नंबर एक, जो गुनाह कर रहा था तौबा जो कर रहा है तो वो छोड़ दे। ऐसा भी नहीं कि इंसान गुनाह भी करता है और साथ साथ क्या करता है, तौबा। अल्लाह ताला गुनाह तो कर रहे हैं लेकिन माफ करते जाना, मेरा काम है गुनाह करना, तेरा काम है नहीं। जो गुनाह आप कर रहे थे उन गुनाहों को आप छोड़ दें, ठीक है ना, उसको आप छोड़ दें। नंबर दो, जो आपने आज तक किया है पिछली जिंदगी में उस पर आपको नदामत और शर्मिंदगी हो, एहसास हो कि हाँ हमने इतने दिन तक रब की नाफरमानी की है। नंबर तीन, आइंदा ना करने का अल्लाह ताला के सामने अहद करें और पक्का इरादा वादा करें कि अल्लाह ताला आइंदा हम ये गुनाह नहीं करेंगे। जब इंसान ये तीन चीजों के साथ तौबा करता है तो उसको कहा जाए तौबतुन नसूह। ये तीनों चीजें याद रखें। नंबर एक, तीनों चीजें जो हैं उनका तीन से ताल्लुक, एक का मादी से, दूसरे का हादिर से और तीसरे का मुस्तकबिल से। मादी से, जो गुनाह आप कर चुके हैं पिछली जिंदगी में माजी में उस पर आपको शर्मिंदगी हो। तौबा इस्तिगफार का मतलब तौबा का सबसे बड़ा रुकन जो है आने पर मैं अत्तौबतु अन्नदामा, नदामत और शर्मिंदा होना, अपने गुनाहों पर नादिम होना ही असल में सबसे बड़ी क्या है, तौबा है। इसीलिए ये मादी में, हाल में
जब आप तौबा कर रहे हैं तो उस बुराई को छोड़ भी दें। ऐसा नहीं कि बुराई भी करते रहे तौबा की भी करें। नंबर तीन मुस्तकबिल यानी आइंदा से। मुस्तकबिल से क्या मतलब, यानी आइंदा ना करने का आप अल्लाह ताला से अहद कर लें। ये तीनों चीजें अगर हमारे अंदर पाई गई तो कहा जाता तौबतुन नसूह। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते ऐसी तौबा करो असा अय्यु कफिरा अनकुम सय्यातिकुम। अगर तुमने तौबतुन नसूह किया तो यकीन रखो अल्लाह ताला तुम्हारी सारी बुराइयों पर पर्दा डाल देगा। सय्यात जमा कसेगा है, अल्लाह तुम्हारी बुराइयों पर पर्दा डाल देगा। अल्लाह ताला हम सबको तौबतुन नसूह की तौफीक नसीब फरमाए। इन्नल्लाहा युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुततहिरीन। तो सबसे पहले दोस्तों क्या करना चाहिए हमें, तौबा, ठीक है ना। दूसरी चीज ये भी बड़ी अहम है, बगैर इसके इंसान की इबादत कबूल नहीं होती, वो भी अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करें। दूसरी चीज क्या है, इंसान अपने दिल की, अभी तो अपने आमाल को पाक कर रहा है, और दूसरी चीज है इंसान अपने दिल को साफ कर ले, पाक करे रमजान शुरू होने के पहले पहले अपने दिल को पाक कर ले, साफ कर ले। दिल को किस चीज से पाक करना है, बुराइयों की मोहब्बत ना हो, बुराइयों की मोहब्बत ना हो, शिर्क बिदात की मोहब्बत ना हो। और बहुत बड़ी चीज जो है वो ये कि मुसलमान भाइयों के मुतालिक आपका दिल में कीना कपट बुग्ज़नात ना हो, आपका दिल मोमिन भाइयों के मुतालिक साफ हो। ना आप बदगुमानी करें, ना हसद करें, ना उनसे जलते रहें, ना उनसे बुग्ज़ रखें, ना उनसे नफरत करें। दोस्तों ये बहुत ही जरूरी चीज है कि इंसान अपने दिल को साफ कर। अगर आप चाहते हैं कि रमजान आपके लिए खैर और बरकत का जरिया बने तो अपने दिल की सफाई होनी चाहिए। चुनांच अल्लाह अकबर, सही मुस्लिम की हदीस हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाते तुरफाउ आमालुल इबादे अलल्लाही फी कुल्ली जुमअतिन। अल्लाह अकबर, हर जुमे यानी हर हफ्ते में, हर हफ्ता अल्लाह, पूरे हफ्ते में दो दिन अल्लाह ताला के सामने बंदों के आमाल पेश किए जाते हैं। कौन है, यौमुल खमीस और यौमुल इसनेन, खमीस और इसनेन। अल्लाह अकबर, नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं जब बंदों के आमाल पेश किए जाते हैं तो अल्लाह ताला सारे मोमिनों की मगफरत और बख्शिश कर देते हैं और हर आदमी के आमाल को कबूल कर लेते हैं। यानी देखें, आज जुमेरात है, आज बंदों के आमाल पेश किए जाने, कब के, मंगल बुध जुमेरात, ये तीन दिन के आमाल आज अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने पेश किए जाएंगे। फिर जुमा, हफ्ता, इतवार, पीर। अब पीर के दिन फिर हमारे और आपके आमाल अल्लाह ताला के यहां पेश किए जाएंगे। नबी अलैहिस्सलाम मेरे साथ फरमाते हैं बंदों के जब आमाल पेश किए गए तो अल्लाह ताला हर बंदे के अमल को कबूल कर लेते हैं, इल्ला रजुलुन बैनहु व बैन अखीहि शहना, मगर वो दो मुसलमान जो आपस में एक दूसरे से कीना कपट रखते हैं, बुग्ज इनाद और दुश्मनी और नफरत और अदावत आपस में रखती है, इन दोनों बंदों के आमाल जब पेश किए जाते हैं तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, उतरुकू हादैने, क्या फरमाते हैं, या उरकू हादैने, फरिश्तो इन दोनों बंदों के आमाल को मेरे सामने से हटा दो। अल्लाह अकबर। और दूसरे अल्फाज क्या है, अंजिरू हादैने, अल्लाह ने फरमाया बंदो, फरिश्तो इनके आमाल को दूर कर दो, इनके आमाल को दूर रखो, इनके आमाल को हम उस वक्त तक कबूल नहीं करते और इनकी मगफरत उस वक्त तक हम नहीं करेंगे, हत्ता यफीआ या हत्ता यस्तलिहा, जब तक ये दोनों आपस में मुसालहत नहीं कर लेते तब तक इनके आमाल को हम कबूल नहीं करते। मेरे भाइयों जरा सोचो, इंसान के आमाल पेश किए जाएं और खास तौर से रमजान का रोजा,
दिन भर आप 15 घंटे तक आप रोजे से रहे, भूखे प्यासे रहे, इतनी बड़ी इबादत और वो भी 30 दिन या 29 दिन की इबादत रब के सामने पेश किया जाए, रब इनकार कर दे, नहीं इस रोजेदार की इबादत हम कबूल नहीं करते। क्यों? ये फला भाई से नफरत करता है, ये फला मुसलमान दो आपस में लड़ते हैं, इन दोनों की मगफरत और बख्शिश हम नहीं करते। इसीलिए दोस्तों हमारा दिल भी किससे पाक होना चाहिए, हमारे आमाल भी गुनाहों से पाक हो तौबा करके, और हमारे दिल भी एक दूसरे की नफरत और अदावत से पाक हो, उनसे मुसालहत कर लें, माहदरत कर लें, एक दूसरे से मुनम करके दिल की सफाई कर लें, ताकि रमजान की इबादत हमारी रायगा न जाए। इसीलिए नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह ताला सारे बंदों के गुनाह के अगर भेड़ और बकरियों के बालों के बराबर भी उनके गुनाह हैं तो अल्लाह ताला उनकी मगफरत कर देते हैं, इल्ला लिमुशरिकिन औ मुशाहिदिन, लेकिन मुशरिक और मुशाहिद इन दोनों के आम इन दोनों के ला मगफरत नहीं करता। यानी हर इंसान के गुनाहों की मगफरत करता है, लेकिन आदमी के दिल में अगर शिर्क की गंदगी है, शिर्क की गलादत है, तो अल्लाह ताला शिर्क करने वाले के आमाल को ना कबूल करता है और ना उसके गुनाहों की मगफरत करता है। इसीलिए रब्बुल आलमीन ने फरमाया, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, अल्लाह शिर्क वाले को तो नहीं माफ करता, शिर्क के अलावा जिसको चाहे उसे माफ कर दे। नंबर दो, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अल्लाह फरमाते इल्ला मुशा ओ मुशाहिन, या ऐसा इंसान जो अपने भाइयों से बुग्ज़ इनाद कीना कपट रखता है, उसकी भी अल्लाह ताला मगफरत नहीं करते। हमारा काम क्या है? हमारा दिल अपने मुसलमान भाइयों की मोहब्बत से भरा हो, ईमान की मोहब्बत से, नेकियों की मोहब्बत से, कुरान की मोहब्बत से, अल्लाह की मोहब्बत से, रसूल की मोहब्बत से, ईमान वालों और दीनदारों की मोहब्बत से भरा होना चाहिए, और नफरत दिल में नहीं हो, और बराबर दुआ करनी चाहिए, रब्बना ग़फिर लना वले इख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान वला तज़अल फी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफुर रहीम। ये दुआ कसरत से पढ़नी चाहिए। नंबर तीन, मेरे भाइयों, तीसरी चीज जो रमजान से पहले हमें अपने अंदर पैदा करना जरूरी है, वो यह है कि रमजान की आमद पर हमारे दिल में फरहत और मसर्रत हो, खुशी का एहसास हो, हमारा दिल बाग बाग हो, हमारे दिल में सर्रा बराबर रमजान आने के मुतालिक ये ना सोचे दिन बहुत बड़ा है रोजा कैसे रखेंगे, नहीं, आपके दिल में खुशी हो, फरहत और मसर्रत महसूस करें कि रहमतों का महीना, बरकतों का महीना, मगफरत का महीना, अल्लाह ताला की रेदा का महीना, ऐसा महीना आ रहा है जिसमें जन्नत के सारे दरवाजे खोल दिए गए, जहन्नम के सारे दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, ऐसा महीना आ रहा है कि रोजाना अल्लाह ताला बेशुमार गुनहगारों को जहन्नम से आजाद करते हैं, वलिल्लाही उतकाउ मिनन्नार, वलिल्लाही उतकाउ मिनन्नार। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, माह रमजान की जितनी रातें होती हैं, हर रात बेशुमार ऐसे बंदों को जहन्नम से आजाद करता है जिनके गुनाहों की बिना पर जहन्नम उन पर वाजिब हो चुकी थी, अल्लाह ऐसे लोगों को आजाद कर देता है। तो मेरे भाई, हमारे अंदर फरहत और मसर्रत महसूस हो। रब्बुल आलमीन ने फरमाया, कुल बिफ़ज़लिल्लाही व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन। ऐ नबी, आप मेरे बंदों से कह दें कि अल्लाह के फजल, अल्लाह की रहमतों पर खुशी का एहसास किया करें, खुश हुआ करें, फरहत और मसर्रत दिल में पैदा होनी चाहिए हर अल्लाह ताला के फजल और नेमत पर, मेहरबानी पर। रमजान अल्लाह ताला की रहमत है, रोजा अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत है, बार बार रमजान मिल जाना ये ऊपर वाली की मेहरबानी है, इस पर हमारे दिल में खुशी होनी चाहिए। इसीलिए हजरत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं,
नबी अलैहिस्सलाम वा जब रमजान करीब आता तो आ फरमाते लोगो जा रमजान, हे लोगो आ गया रमजान। इसका मतलब कि नबी अलैहिस्सलाम खुश हो रहे हैं और सहाबा को ऐलान कर लोगो रमजान आ गया, अल्लाह अकबर दखल रमजान कद जा रमजान, हे लोगो रमजान आ गया, सहरुन मुबारक है। फिर आप बशारत क्या फरमा देते, हे लोगो सुनो रमजान आया है, फीहि लैलतुन खैरुन मिन अल्फ शहरिन, अरे लोगों वो महीना आ गया रमजान जिसमें एक रात है, एक ऐसी रात है लैलतुन खैरुन मिन अल्फे शहर, जिस एक रात की इबादत हजार महीनों की इबादत से अफजल है। अल्लाह अकबर, इस कदर से नबी अलैहिस्सलाम फजल बयान करते। फिर आप फरमाते मन हुरिमा खैरहा फकद हुरिमल खैरा कुल्ला, और याद रखो अरे इस महीने में ऐसी महीना आता है, ऐसी रात लेकर के आता है कि अगर कोई इंसान उस रात की रज की फजीलत पा गया, खैर पा गया, तो समझो कि हर किस्म के खैर बरकत से माला माल हो गया। मन होरे महा, और जो बदबकल इस रात के खैर बरकत से महरूम रहा, समझो हर किस्म के रहमतों से वो महरूम रह गया। ये हदीस इस बात की तरफ इशारा करती है कि नबी अलैहिस्सलाम मिंबर तशरीफ फरमा है, भरी मजलिस में है, और इस अंदाज से बयान करके खुशी का इजहार कर रहे हैं और लोगों को बशारत सुना रहे हैं, लोगों का भी दिल खुश कर रहे हैं। इसीलिए हमें इस महीने में फरहत तो मसरत महसूस करनी चाहिए। नंबर चार मेरे भाइयों बहुत ही जरूरी है, चौथी चीज कि रमजान के अहकाम और रमजान के मसाइल को सीखें। आप अगर जानते हैं कोई इंसान कोई चीज उस वक्त तक, कोई अमल उस तरह उस वक्त तक अच्छा नहीं कर सकता जब तक कि इंसान उसको उसका तरीका ना मालूम हो। एक छोटा सा मोबाइल है, जब तक मालूम ना हो पता नहीं कितने बटन दबाते रहेंगे, क्यों मालूम नहीं आपको। अगर उसका इल्म होगा तो आप निहायत आसानी से उसको इस्तेमाल करेंगे। रमजान का महीना आया, रमजान में हमें क्या करना है और कैसे करना है, हमें उसके मसाइल का सीखना, हमें उसके अहकाम का सीखना भी बहुत जरूरी है। इसी मकसद के पेश नजर औकाफ शारका ने यह प्रोग्राम रखा ताकि तमाम ताकि भाइयों को बताया जा सके कि रोदे के अहकाम क्या है, रोदे के अहकाम उनको सिखाए जाएं। इसीलिए हमें हर भाई को चाहिए उलमा के पास पहुंच करके अपने इल्म के मुताबिक किताबों को पढ़ करके, केस्टें सुन करके, उलमा से सवालात करके रोजे के हकाम और मसाइल को सीख लें। रोजे जब कोई इबादत इल्म और बसीरत की रोशनी में की जाती है तभी उसको मजा भी आता है। एक छोटी सी मिसाल दें, आप मस्जिद में रोजाना नमाज पढ़ने के लिए आते हैं, लेकिन अगर किसी दिन इमाम ने ऐसी सूरत पढ़ी जिसका तर्जमा आपको मालूम है, फिर देखें कितना मजा उस दिन आपको नमाज में आता है। समझ गए ना, क्यों इमाम जो पढ़ रहा है आपके समझ में आ रहा है। मेरे भाई आप रोदा रख रहे हैं, अगर मालूम हो कि हाँ रोदा रखेंगे इतना अज्र सवाब मिलेगा तभी तो आपको रोदा रखने में मजा आएगा। अगर आप रोदा रखेंगे और मालूम है कि नींद बड़ी प्यारी चीज है, रात को 12 बजे 1 बजे सोते हैं, फिर सुबह 3:30 बजे उठ करके सहर करना कितना भारी पड़ता है, लेकिन अगर आपको मालूम होगा कि सहर की बरकत ये है, अल्लाह अकबर, सहर करने वाले रोदे की नियत से जब रात को अपनी नींद छोड़े नींद खत्म किए बिस्तर से उठ करके सहर की नियत से बिस्तर छोड़ के खड़े हो गए तो इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलल मुतसहरीन। अगर यह हदीस मालूम हो तो कोई आदमी कभी बगैर सहर का रोजा रखे ही नहीं। अल्लाह रसूल क्या फरमाते हैं, ऐ लोगों जब इंसान सहर करने के लिए उठता है अल्लाह और सारे फरिश्ते उसके हक में दुआ करते हैं। कौन इंसान है जो अल्लाह फरिश्तों की दुआ लेने के लिए तैयार ना हो।
लेकिन अगर ये मालूम नहीं होगा तो कहेगा हम तो ऐशा के बाद ही खूब दबा के खा लिए थे, शहर की जरूरत ही नहीं। बल्कि कहते हैं हमने उसी वक्त शहर की नियत कर लिया था। जो उसको नींद प्यारी है, नबी की सुन्नत प्यारी नहीं। ये कौन करता है? जिसको सिर्फ ये मालूम है कि शहर खाना है ताकि दिन में भूख न लगे। हमने ऐशा के बाद सोने के पहले ज्यादा अच्छी तरह से खा लिया है शहर का हिस्सा, हमें भूख नहीं लगेगी। नहीं, अगर आदमी सोचता है नहीं सहर के वक्त उठेंगे क्यों, अल्लाह ताला अपनी रहमतें नादिल करता है, सारे फरिश्ते दुआए मगफरत और रहमत करते हैं, उस वक्त आदमी दुआए की रहमत, अल्लाह की रहमत, फरिश्तों की दुआ की लालच में उठ करके सहर करेगा, वो कभी उसको नींद उस सहर में उठने से रोक नहीं सकती। इसीलिए मेरे भाइयों अहकाम का सीखना बहुत ही जरूरी है। नंबर 5, अल्हम्दुलिल्लाह रमजान का चांद हो गया भाई, माशाल्लाह सभी मुबारकबादी, और आज तो इस पर आना शुरू हो जाता है। पहले तो मैसेज आता था, अब मैसेज नहीं बल्कि क्या आएगा, व्हाट्सएप आ जाएगा, धड़ाधड़ आता रहेगा धड़ाधड़। लेकिन सवाल यह कि हमें चांद निकला, हमें क्या करना था, हम सुन्नत को भूल गए, क्यों हमने सीखा नहीं नबी अलैहिस्सलाम का तरीका क्या? जब चांद निकल आया तो आप दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु बिल युम्न वल ईमान वस्सिल्म वल इस्लाम या वस्सलामत वल इस्लाम, मुख्तलिफ दुआएं। अल्लाह कितनी प्यारी दुआ, चांद निकला है अल्लाह, ये चांद निकला हमें इस चांद, हमारे लिए इस चांद को खैर और बरकत का जरिया बनाना, नया महीना शुरू हो गया, हमने कह तो दिया रमजान मुबारक कह तो दिया, लेकिन खुद हमने दुआ ना की, अल्लाह ताला से मांगा नहीं, दूसरों को दे रहे हैं मुबारक मुबारक रमजान मुबारक रमजान मुबारक, हमने दुआ ना पढ़ी, तुमने सीखा ही नहीं। अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल यमने वल ईमान वस्सिल्मे वल इस्लाम या वस्सलामते वल इस्लाम, मुख्तलिफ दुआएं हैं। क्या तर्जमा है? ए अल्लाह ये महीना शुरू हुआ है, चांद निकल आया, महीना शुरू, अल्लाह ताला हमारे लिए खूब खैर और बरकत का बना देना, सलामती का महीना बनाना, कोई बीमारी ना आए, कोई मुसीबत ना आए, कोई दुश्मन हमला ना करे, कोई आफत ना आए, घर में न चोर आए, न चोरी करे, न पाकिट कोई मारे चोर, हर किस्म की अमन अमान और सलामती की आप दुआ मांगा करते थे। लेकिन ये कौन दुआ मांगेगा जिसको इल्म हो? ये दुआ याद कर लो, और रमजान का चांद निकले जब भी, और जब भी किसी महीने का नया चांद आए तो ये दुआ पढ़ा करें, दुआ कभी भूले नहीं है। लेकिन अल्लाह अकबर, हम दुआ तो नहीं पढ़ते, कोई परेशानी आई तो बाबा के पास गए, बाबा ने कहा सितारा गर्दिश में है। हा? क्या गर्दिश में है? सितारा गर्दिश में है। अल्लाह के बंदो कोई गर्दिश नहीं, जुर्म है तुमने अल्लाह ताला से बरकत की दुआएं मांगी नहीं, ये दुआ पढ़ो। नंबर 6, अगर आप बाद रवायतों से इशारा मिलता है कि माह रमजान का तहनिया भी आप दे सकते हैं, क्या मतलब भाई रमजान आपको बरकत वाला हो, अल्लाह ताला रमजान के महीने में आपको खैर और बरकत से नवाजें, ऐसी दुआ देने में इंशाल्लाह कोई मुदाका कोई हरज नहीं। क्यों? नबी अलैहिस्सलाम सलाम फरमाते हैं या अय्युहन नास कद अताकुम शहरु रमजान शहरु मुबारकुन, लोगों मुबारक महीना आ गया है, तो मुबारक महीना है, अगर एक दूसरे को आप मुबारकबादी भी पेश कर दें, लेकिन रेडीमेड नहीं, रेडीमेड नहीं। क्यों? बाजारों में कार्ड पर रेडीमेड मिलता है और यहां फिट है बिल्कुल मुबारक, आपने बटन दबाया पहुंच गए, रेडीमेड मुबारक नहीं, दुआ है बरकत दो, अल्लाह ताला आपको माह रमजान में बरकतों से नवाजे, मगफरत और बख्शिश से नवाजे। ये कम से कम है, और बहुत सारी चीजें हैं, इन 5 को 6 चीजें हैं कम से कम, इनको याद रखें। अब दूसरी चीज और जो हमें आज बताना है, ये बातें हो समझ में आ गई, तैयार हैं तौबा इस्तिगफार करके? इन्नल्लाह युहिब्बुत तौवाबीन व युहिब्बुल, माशाल्लाह दोनों पाक हो, नामे आमाल गुनाहों से पाक हो, और हमारा जिस्म हमारा दिल बुराइयों से अदावत और नफरत से पाक हो। इन्नल्लाह युहिब्बुत तौवाबीन व युहिब्बुल मुतताहिरीन,
दोनों को तौबा और पाकी, दोनों जिस्मानी और गैर जिस्मानी दोनों तहारतों का तस्करा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया है। इसलिए हमें हमेशा तौबा इस्तिग़फ़ार करके और अपने दिल को साफ पा करके हमेशा इसके लिए तैयार रहना चाहिए। रमजान जब शुरू हो जाए तो हमें चंद चीजों का ख्याल रखना और बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। नंबर एक, समझ आ रही है ना? वो पहले की वेलकम टू रमजान, क्या बोलते हैं ना, क्या वेलकम टू। अब रमजान में हमें और क्या करें, दाखिल तो हो गए, वेलकम तो हो गया, अब अंदर आने के बाद क्या करना है, आ गया चांद निकल गया, अब हमें चंद बातों का और ख्याल रखना है। नंबर एक, सबसे पहले दोस्तों हम अपने मकसद हयात को समझें। इस दुनिया में हम क्यों पैदा किए गए हैं, आने का मकसद क्या है। वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, हमने सारे इंसानों और जिन्नों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, मा उरीदु मिनहुम मिर रिज़्क वमा उरीदु अन युत्इमून इन्नल्लाहु वर्रज़्ज़ाकुल कुव्वतुल मतीन, सिर्फ इंसान को मैंने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। और किसी ने बड़ी प्यारी बात कही है, लहलहाती खेतियां तेरी गिदा के वास्ते, ये जानवर पैदा किए तेरी वफा के वास्ते, ये चांद सूरज और सितारे हैं दया के वास्ते, ये सारा जहां तेरे लिए और तू खुदा के वास्ते। हमारे दुनिया में आने का मकसद क्या है। वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, पता चल गया हमें दुनिया में आने का हमारा सबसे बड़ा मकसद क्या, अल्लाह ताला की इबादत। अब इस दुनिया की दुनियावी जिंदगी में हमें फलाह और कामयाबी के लिए अल्लाह ताला की ऐसी इबादत करनी है जो इबादत अल्लाह रब्बुल आलमीन के नजदीक काबिले कबूल हो। समझो, पहले हमें इबादत ही करनी है दुनिया में, और इबादत भी ऐसी जो इबादत अल्लाह ताला के यहां काबिले कबूल हो। हम में से हर इंसान रमजान शुरू होते ही उसको ये फिक्र हो, ये तसव्वुर हो, ये ख्याल करें कि हम किस लिए पैदा किए गए हैं। हमारा मकसद है अल्लाह की इबादत और इताअत करके दुनिया में कामयाबी हासिल करना, अब इसकी फिक्र हो। और फिर रमजान आया तो माह रमजान के रोजे भी अल्लाह ताला की अहम इबादतों में से एक इबादत है, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के तकर्रुब का बहुत बड़ा जरिया है। मिसाल के तौर पर हजरत सही इब्ने हिब्बान और सुनन ने सही की रवायत, मुसनद अहमद बिन हंबल की रवायत, नबी अलैहिस्सलाम के पास एक सहाबी आए, कहने के या रसूलल्लाह आप मुझे कोई ऐसा अमल बताएं जिससे हम सीधे जन्नत में पहुंच जाएं। आने फरमाया अलैका बिस्सौम, तुम रोजा रखो। चले गए, सोचते हैं रोजा तो सभी, वो चाहते तो कोई ऐसा अमल बताए जो कोई ना करता हो। गए कुछ दिन के बाद फिर आए, या रसूलल्लाह आप मुझे कोई ऐसा अमल बता दें जिससे हमें जो हमें जन्नत में दाखिल कर दे। आने फरमाया अलैका बिस्सौम, रोजा रखो। फिर चले गए, एक अरसे के बाद आए, सोचते हैं ताकि अल्लाह के रसूल भूल चुके हों, अब की दोबारा तीसरी मरतबा सवाल करूंगा कोई नया अमल। फिर आए कर से, या रसूलल्लाह दुल्लनी अला अमली युदखिलुनी अलजन्ना, आप मुझे कोई ऐसा अमल बताएं जो हमें जन्नत में दाखिल कर दे। अल्लाह के रसूल फरमाए अलैका बिस्सौम, वो सोचते मैं कितना भी गेप करके आता हूं लेकिन अल्लाह के रसूल एक ही जवाब देते हैं। आखिर में बड़े नर्वस हुए, आपने देखा उनके चेहरे का रंग उतर गया, वो क्या कहती। आने फिर क्या है, अल्लाह रसूल बार बार आए और हर मरतबा आप, मैंने एक सवाल किया हमें वो अमल बताएं जो हमें जन्नत में दाखिल कर दे, और आप ये एक ही अमल बताते अलैका बिस्सौम, रोजा तो सभी रखते हैं। आपने फरमाया क्या, अलैका बिस्सौम फइन्नहु ला इदलला, रोजे को तुमने क्या समझा है, तुमने सवाल किया कि ऐसा अमल बताएं जो जन्नत में दाखिल कर दे और मैंने तुझको रोजा बताया, तुमने रोजे को क्या समझा है। अल्लाह की कसम अलैका बिस्सौम फइन्नहु ला इदलला, जाओ रोजा रखो, जन्नत में दाखिल करने वाले आमाल में रोजे के मुकाबले में कोई अमल नहीं हो सकता। सबसे बड़ा अमल क्या है दोस्तों,
रोजा है, लेकिन इसको अच्छे से अच्छे अंदाज में अदा करने की कोशिश करें। ऐसा ना हो रोजा भी रख रहे हैं, गीबत भी कर रहे हैं, रोजा भी रख रहे हैं चुंगली भी कर रहे हैं, रोजा भी रख लिए झूठ नहीं, रोजा भी रख रहे हैं लेकिन फिल्में देखना बंद नहीं करते। अल्लाह अकबर, फजूल चीजें नहीं, नहीं इबादत करो, ऐसी इबादत करो जो अल्लाह ताला के यहां काबिले कबूल हो। गालबन इसीलिए नबी अलैहिस्सलाम बड़ी कसरत से दुआ पढ़ते थे और दुआ पढ़ने का हुक्म दिया क्या, अल्लाहुम्मा आइन्ना, अल्लाहुम्मा आइन्ना अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। ए अल्लाह, अल्लाहुम्मा आइन्ना अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। ए अल्लाह, हमें ऐसी अल्लाह ताला आप मेरी मदद फरमाए ताकि हम आपका खूब जिक्र करें, और ए अल्लाह आप मेरी मदद करें ताकि हम आपका शुक्र अदा करें, वह हुस्नी इबादती का, और आप हमारी मदद करें ताकि आपकी अच्छी से अच्छी इबादत कर सके। इस दुआ को याद रखो, और यही वो दुआ है कि जब मुआज़ इब्न जबल ने कहा या रसूल अल्लाह वल्लाही इन्नी ला उहिब्बुका, या रसूल अल्लाह मैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। आने फरमाया तू हमसे मोहब्बत करते हो नाम या रसूल, आने फरमाया या मुआज़ अल्लाह की कसम जितना तू मुझसे करता है मैं उससे भी ज्यादा तुझसे मोहब्बत करता हूँ। अल्लाहु अकबर, ये मुआद इब्न जबल की बड़ी खुशनसीबी थी। फिर आपने फरमाया मुआद हम तुम्हें एक ऐसा अमल बताते हैं अगर हमसे मोहब्बत करते हो तुम और मैं तुमसे करता हूं, अगर हमारी तुम्हारी मोहब्बत बाकी रखना चाहते हो कि मोहब्बत बाकी रहे तो मैं तुम्हें एक दुआ सिखला देता हूं, वो दुआ कभी फर्ज नमाज के बाद तरक नहीं करना। या रसूलल्लाह जरूर बताएं। आने फरमाए सलाम फेरने के बाद हर फर्ज नमाज के बाद क्या पढ़ना, अल्लाहुम्मा आइन्नी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। पढ़ते हैं नहीं पढ़ते हैं, क्यों पढ़ते हैं, अल्लाह के रसूल ने तालीम दी है। नंबर दो मेरे भाइयों, अल्लाह ताला की हर रमजान आते ही, रमजान मिलते ही शुक्रगुजारी, अल्लाह ताला की नेमतों पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेशुमार नेमतों से नवाजा है, वइन तउद्दू नेमत अल्लाह ला तुहसुहा, अगर अल्लाह की नेमतों को गिनना भी चाहो तो गिन नहीं सकते, इतनी बड़ी नेमत, इतनी नेमतों से नवाजा है, माल से, औरात से, सेहत से, तंदुरुस्ती से, समझ गए ना। जिस मुल्क में हम हैं अल्लाह ताला ने उस मुल्क को अमनो अमान से, हर किस्म की नेमतों से अल्लाह ने हमको माला माल किया है। रमजान भी अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है, रमजान में हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला की नेमत का शुक्र अपने कौल से और अपने फेल से हर एतबार से अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। क्यों, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमतें अगर आप चाहते हैं कि आप पर कायम दायम रहे तो उसका सिर्फ एक रास्ता है कि आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। जो इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करता है अल्लाह ताला नेमतें उसके पास अपनी बाकी रखता है, और जो इंसान चाहता है कि अल्लाह ताला और हमें नेमतों से नवाजे तो रब्बुल आलमीन का फरमान है वइज़ तअज़्ज़ना रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। तुम्हारे रब ने ऐलान किया है अगर नेमतों का शुक्र अदा करोगे तो अल्लाह ताला तुमको और नेमतें बढ़ा करके देगा। मेरे भाइयों, हर एतबार से अल्लाह ताला का शुक्र गुजार बने, और शुक्रगुजार, ये शुक्रगुजारी जो है कौल से भी होती है और अमल से, बल्कि सबसे बड़ी शुक्रगुजारी ये है कि आप अल्लाह ताला के इताअत और फरमा बरदारी करें और नाजायज और बुराइयों से बाज रहें। एमलू आला दाऊदा, जिस तरह से जबान से शुक्र है ऐसे ही अपने अमल के से शुक्र है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के खानदान के लोगों को हुक्म दिया एमलू आला दाऊद शुक्रा, आले दाऊद अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए तुम आमाल सालिहा किया करो। तो गोया की माह रमजान का रोजा भी रख करके हम अल्लाह ताला का
शुक्र अदा करते हैं। और गालबन इसीलिए रोजे के मकासिद में से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोजे का एक अहम मकसद क्या बयान किया, वलअल्लकुम तशकुरून। ए लोग, हमने तुम्हारे ऊपर रोजा इसलिए फर्ज करा दिया है, वलअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बन जाओ। नंबर 3, अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला ने हमको जो ये जिंदगी अता की है, अल्लाह ताला ने जो आपको जिंदगी दी है, इस जिंदगी की कद्र की जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको जो मौका दिया, अल्लाह ताला का फजल व करम है, पिछला रमजान भी मिला, अल्लाह ने आपकी जिंदगी बढ़ाई, ये रमजान भी अल्लाह ताला ने आपको नसीब किया है। पता नहीं कितने ऐसे होंगे कि पिछला रमजान आपके साथ रहे और ये रमजान आने के पहले बेचारे सहारे खामोशा कब्रस्तान में पड़े हुए हैं। है? सेहत और आफियत के साथ अता किया, कितने हैं जिंदा हैं लेकिन रोजा रखने के लायक नहीं, ऐसी बीमारियों में है कि रोजे की बरकत से वो महरूम है। आपको चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको सेहत तंदुरुस्ती के साथ ये एक रमजान और अता कर रहा है, पिछला भी मिला और ये रमजान भी अल्लाह ने सेहत और आफियत के साथ मिला है, तो इस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। और जितना ज्यादा से ज्यादा नेक आमाल कर सकते हैं वो अपने जिंदगी से फायदा उठा करके नेक आमाल कर लो मेरे भाइयों। एक एक लम्हा, एक एक मिनट, एक एक सेकंड, ये अल्लाह ताला की दी हुई नेमत जिंदगी है, इसको अच्छे कामों में इस्तेमाल कर लो। इमाम हाकिम, इमाम बहकी, इमाम तबरानी रहमहुल्ला नकल करते हैं, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला के करावी है, कहते मैंने देखा, मैं छोटा सा बच्चा था, नबी अलैहिस्सलाम एक आदमी को पकड़े और आने फरमाया, मियां मैं तुमको 5 नसीहतें करता हूं, याद रखना। नंबर 1, इगतामी तनिम खमसन कबर खमसिन, 5 नेमतें हैं उनको 5 आफतों से पहले पहले गनीमत समझ लो। हयात का कबल मौतिक, गौर करो, नबी अलैहिस्सलाम उम्मती का हाथ पकड़ते हैं, सामने खड़ा करते हैं और उसको एहसास दिला रहे हैं कि जो तुम जिंदगी पाए वो ये बहुत बड़ी नेमत है। हयात का कबल मौतिक, मियां अपनी जिंदगी को मौत आने से पहले पहले गनीमत समझ लो, अच्छे काम में इस्तेमाल कर लो। नंबर 2, शबाब का कबल हरमिक, बूढ़े होने के पहले जवानी जो मिली है इस जवानी की तुम कदर कर लो। नंबर 3, अब्र शात माया सेहत का कबल सुकमिक, अल्लाह ताला ने जो सेहत और तंदुरुस्ती दिया है इस सेहत और तंदुरुस्ती से फायदा उठा लो कबले इसके की बीमारी आ जाए। नंबर 4, गिना का कबल फकरी का, अल्लाह ताला ने सेहत दिया है, माल और दौलत दिया है, तो अपने माल के जरिए जितना चाहो अल्लाह ताला के रास्ते में, जितना चाहो अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च कर लो, दीन अजर सवाब कमा लो। क्यों? अब पता नहीं कि कल आने वाला दिन आपका कैसे हो। अल्लाह के रसूल नसीहत करें, अगर माल से फायदा उठाना है तो उठा लो, अभी माल है, सेहत है, जिंदगी है, जवानी है। नंबर 4, वह फराग का कबला शुगलिक, अभी फुर्सत है, फुर्सत को गनीमत समझ लो, आप मशगूलियतों से पहले पहले। आज अल्लाह ने आपको मौका दिया है, आप यहाँ प्रोग्राम में बैठे हुए हैं, बाजमात नमाज मगरिब पढ़ने के लिए मस्जिद में आए हैं, कल पता नहीं किस काम में अल्लाह ताला आपको उलझा दे कि मस्जिद तक आना ही बंद हो जाए। मेरे भाइयों, कितने लोग ऐसे होंगे दिल तड़पता है लेकिन नमाज के लिए बेचारे फुर्सत नहीं पाते, अकेले नमाज पढ़ते हैं, बाजमात पढ़ना नसीब नहीं। ये फुर्सत जो अल्लाह ने दिया उसे गनीमत समझ लो। तो मेरे भाइयों, रमजान जो मिला है उससे खूब फायदा उठा लीजिए, और अगर ऐसे हमने उठाया तो अफसोस करना पड़ेगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह वमन यफअल ज़ालिका फऊलाइक हुमुल खासिरून। मोमिनो, जो माल और औलाद तुम्हें हमारी याद से गाफिल न कर दे, अल्लाह का जिक्र कर लो। वान से गुम रज़क़नाकुम, मेरे राह में सदका कर लो, खर्च कर लो, जितना कुछ सदका खैरात करना है। कबल आएंगे अति अहदकुमुल मौत, मौत आने के
पहले पहले अगर तुमने ऐसा ना किया तो मौत के वक्त एहसास होगा तो सिवाय अफसोस और हसरत के कुछ काम नहीं आएगा। इसलिए मेरे भाई वक्त से फायदा उठाना चाहिए। नंबर चार, ज्यादा से ज्यादा रमजान में अल्लाह ताला की याद, अल्लाह ताला के जिक्र में कोशिश करना चाहिए। ज्यादा से ज्यादा अल्लाह ताला का जिक्र करो दोस्त, ज्यादा से ज्यादा अल्लाह का जिक्र करो। देखो ये जबान है, जबान है, ये खामोश नहीं रहती। ज्यादा से ज्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मौका अता किया है, न खाना है न पीना है और अल्लाह के करम है इससे भी अल्लाह ने बचा दिया है। नहीं समझे? कितने तो ऐसे हैं कि दिन भर उनको इसी से नहीं फुर्सत है। अरे क्या बात है, सिगरेट है? कुछ ऐसे होंगे कि हाँ कुछ मुंह में डाल लिए हैं, कोई निस्वार भर रखा है, कोई गुटखा भर रखा है, सारे ऐसा मशगूल है कि कुछ का मौका ही नहीं। अरे अल्लाह के बंदो, रमजान की बरकत से अल्लाह ने हर एक चीज से तुम्हारे मुंह को फारिग कर दिया है। इस फारिग मुंह को, जबान को ज्यादा ज्यादा किसमें इस्तेमाल कर लो? अल्लाह ताला के जिक्र में। अल्लाह अकबर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़कुरुल्लाहा ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतन वअसीला। मेरे भाई अगर आप अल्लाह ताला का जिक्र कसरत से करें, बड़े फदाइल सुने होंगे, बड़े फदाइल हैं, लेकिन सिर्फ इसी एक आयत पर आप गौर करें कि जिक्र इलाही कितनी बड़ी चीज है और कितने खैर बरकत की। सिर्फ इसी आयत पर, ये सूरत अहज़ाब की आयत, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़कुरुल्लाहा ज़िक्रन, ऐ ईमान वालों तुम अल्लाह ताला का खूब जिक्र करो। जिक्रन कोई भी जिक्र, कुरान भी जिक्र है, सुभान अल्लाह भी दिख रहे, अल्हम्दुलिल्लाह भी दिख रहे, सारे हर अच्छी बात अल्लाह ताला के हर इताअत क्या है, जिक्र इलाही, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह भी, अल्लाहू अकबर। ऐ लोगो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़कुरुल्लाहा ज़िक्रन कसीरा, ईमान वालों खूब अल्लाह कसरत से अल्लाह ताला का जिक्र करो, ठीक है ना। हर वसब्बिहूहु बुकरतन वअसीला, और सुबह शाम 24 घंटे हमेशा जितना मौका मिलता है अल्लाह ताला का जिक्र करते रहो। यहां दो चीजें अल्लाह ने बयान की, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़कुरुल्लाहा ज़िक्रन कसीरा। इस आयत में अल्लाह ने फरमाया कि खूब जिक्र करो, यानी जिक्र कसीर करो। नंबर दो, वसब्बिहूहु बुकरतन वअसीला। इस आयत में अल्लाह ने बयान फरमा दिया कि जिक्र का कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, जितना अल्लाह ताला का जिक्र करना कर सकते हो उतना जिक्र करते रहो। जैसे सहाबी है, या रसूल अल्लाह दुल्लनी अला अमली, आप मुझे कोई ऐसा अमल बताएं कि मैं जन्नत में पहुंच जाऊं। आपने फरमाया अगर तुम चाहते हो जन्नत में जाना तो तुम्हारी मौत जब तक ना आए, मौत आने तक अपने जबान को अल्लाह ताला के जिक्र से ताजा रखो। अल्लाहु अकबर। सवाल होता है जन्नत में जाएं, आप फरमाते हैं हमने तो बहुत जिक्र किया, तो सलाम फेरने के बाद 10% बेचारे बैठे जो सुभान अल्लाह पढ़ेंगे, वरना सलाम फेरने के बाद तो आदमी मस्जिद से भागना चाहता है। अल्लाह अकबर। हमने बहुत जिक्र किया तो कब कर लिया, नमाज के बाद, वो भी कुछ लोग। यहां अल्लाह क्या फरमाते, मरते दम तक हर वक्त जितना मौका मिलता है तुम अल्लाह ताला का जिक्र करो। क्यों क्यों जिक्र करो? वल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु। अल्लाह अकबर। ऐ लोगो, तुम अल्लाह ताला का जिक्र करो, फज़कुरूनी अज़्कुरकुम, मेरे बंदो तुम हमें याद करोगे तो हम भी तुमको याद रखेंगे। कैसे याद रखेंगे? अल्लाह बयान फरमाते हैं, ऐ लोगो मोमिनो, खूब कसरत से अल्लाह ताला का जिक्र करो, सुबह शाम 24 घंटे अल्लाह ताला की पाकी तस्बीह बयान करते रहो। क्यों? हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु। तुम्हें मालूम है बंदो, तुम खूब जिक्र करते हो तो अल्लाह हर वक्त अपनी रहमतें तुम पर नादिल करता है। वह मलाइकतुहु, और अल्लाह के फरिश्ते, तुम जमीन पर अल्लाह का जिक्र करते हो, आसमान पर फरिश्तों, आसमान के फरिश्ते तुम्हारे हक में दुआएं मगफरत करते हैं। सोचो, फिर
لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ, یہی ذکر کی برکت سے اللہ تعالیٰ لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ, تم کو گمراہیوں سے نکال کر کے روشنی کی طرف, برائیوں سے نکال کر کے نیکیوں کی طرف اللہ تعالیٰ تمہیں لے جاتا ہے. میرے بھائی بہت بڑی برکت کیا ہے؟ ذکر الہی. تو جتنا رمضان کے مہینے میں ذکر کر سکتے ہو اتنا ذکر کریں. نمبر 5, تلاوت قرآن. ماہ رمضان میں خوب کثرت سے تلاوت قرآن. ماہ رمضان کو کہا جاتا ہے شہر القرآن. کیا کہا جاتا ہے؟ شہر القرآن. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان ہی میں قرآن کو نازل کیا, اسی لیے ہمیشہ ماہ رمضان میں تلاوت قرآن کا سلسلہ رکھنا چاہیے. زیادہ سے زیادہ سب سے بڑی عبادت جو ہے وہ فرائض کے بعد کیا تلاوت قرآن ہے. کتنے ہو گئے؟ 5 ہی ہوئے. نمبر 6, نمبر 6, رمضان میں لوگ ماشاءاللہ سننے سنانے کے لیے ذرا تیار رہتے ہیں, تو دعوت و تبلیغ کے لیے بھی ایک بہترین موقع ہوتا ہے. الحمدللہ دیکھتے ہیں رمضان کے پہلے ہی صرف رمضان کے نام پر اتنے لوگ جمع ہیں. ماہ رمضان میں شیطان جکڑ دیا گیا جو دین کی باتیں سننے سے روکتا تھا, جکڑ دیا گیا, شیطان سے محفوظ. اور آپ اللہ رمضان کی برکت, روزے کی برکت, رمضان کی راتوں کی برکت, اللہ اکبر تراویح کی برکت, یہ ساری برکتیں جو رہتی ہیں, ان ساری برکتوں کے ہوتے ہوئے میرے بھائیوں بہترین موقع کیا ہوتا ہے؟ دعوت و تبلیغ کا. لوگ سننے کے لیے, لوگوں کا دل قبول کرنے کے لیے, کان سننے کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے. اسی لیے دعوت و تبلیغ کا میدان بھی ماہ رمضان میں اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اور غالباً امارات میں اسی لیے جو کبھی پروگرام نہیں کرنا چاہتے وہ بھی رمضان میں چاہتے ہیں چلو پروگرام رکھیں, دین کی باتیں سیکھ لی جائیں. یہ رمضان کی برکت ہے کہ رمضان میں شیطان کو جب جکڑ دیا گیا, رمضان جو بڑی برکتیں لے کر کے آتا ہے لوگوں کو سننے سنانے کی توفیق بھی لے کر آتا ہے. اسی لیے ہم نے دیکھا الحمدللہ ماہ رمضان میں دعوت و تبلیغ کا خاص اہتمام دنیا کے مسلمان کرتے ہیں. ہم نے ساؤتھ انڈیا میں بعض علاقوں میں دیکھا ایک رمضان کے لیے روزانہ عالم کو ایک گھنٹے کی تقریر کے لیے باقاعدہ علماء کو اکٹھا کیا جاتا ہے. مقصد یہ ہوتا ہے کہ رمضان میں جو بھی مسجد میں آیا کچھ نہ کچھ دین کی باتیں وہ سن کر کے جائے. تو الحمدللہ یہ دعوت کا کام جو ہے, کتاب و سنت کی دعوت کہیں, شرک و بدعت سمجھائیں اور لوگوں کے اندر جو مرکر تھے اس کو مٹائیں, برائیوں کو ختم کریں, نیکیوں کے دعوت دیں, اس میں اللہ تعالیٰ نے خیر و برکت رکھی ہے. اور رمضان میں یہ کام بڑا ہی زور شور کے ساتھ ہوتا ہے الحمدللہ. نمبر 7, رمضان کے ایک ایک لمحے اور ایک ایک منٹ کو میرے بھائیوں غنیمت سمجھو, اس کو ضائع نہ جانے دو. رات دن افطاری 24 گھنٹے, یہ ایام معدودہ گنے چنے دن ہیں میرے بھائی, اتنی تیزی سے گزر جاتے ہیں آپ نہیں بھی فائدہ اٹھائیں گے تو گزر جائیں گے. رمضان کے ایک ایک لمحے, ایک ایک منٹ اور سیکنڈ کا خیال رکھیں. ضائع وقت فضولیات میں, لایانی چیزوں میں ضائع کرنے کے بجائے ماہ رمضان کو یہی غنیمت سمجھیں کہ پتہ نہیں اگلا رمضان نصیب ہو یا نصیب نہ ہو. حضرت ابو سعید خدری آتے ہیں, یا رسول اللہ آپ مجھے کچھ نصیحت کریں. آپ نے فرمایا تمہیں ایسی نصیحت کرتا ہوں اگر تم نے قبول کر لیا دنیا آخرت دونوں سنور جائے. کیا؟ آپ نے فرمایا جب تم نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو جاؤ تو یہ سوچ لو کہ زندگی کی آخری نماز پڑھ رہا ہوں, اب اس کے بعد پتا نہیں نماز کا موقع ملے یا نہ ملے. آپ نے فرمایا ابو سعید یہ تصور کرو گے تو نماز بڑی اچھی تمہاری ہوگی. اللہ اکبر, رمضان میں یہ سوچ لو دوستو, یہ رمضان ملا اگلے کی کوئی گارنٹی نہیں, اس لیے جتنا اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اٹھا لیں. چلیں ایک اور چیز ہے بڑے اختصار کے ساتھ, ان وہ کون سے اعمال ہیں جن کا ماہ رمضان میں زیادہ اہتمام کرنا چاہیے, وہ کون سے اعمال ہیں جن کا زیادہ خاص طور سے اللہ کے رسول نے رغبت دلائی ہے. وہ 7 اعمال ہیں
जिनकी खास तौर पर इराक रसूल ने रगबत दिलाई है, रमजान है आम दिनों के, लेकिन रमजान में इनका मकाम होता बहुत ज्यादा बढ़ा दिया जाता है। नंबर एक माह रमजान में आप नेक नियति के साथ रोजा रखें तो ईमान और एहतसाब के साथ। क्या मतलब है? रोजा रखें, मोमिन तो ही है, लेकिन रोजा इस नियत से रखें, रोजा रखेंगे अल्लाह ताला हमको बड़ा अजर सवाब देगा, इसकी मगफरत होगी, बख्शिश होगी, समझ गए ना। रमजान खास तौर से एहतसाब, एक एक मिनट को अजर सवाब का मौका समझना चाहिए, एक एक लम्हा। मैंने कहा कि जरा सोचो, औरतें उठती हैं रात को, एक वक्त किचन में गई, शहर के लिए जाती ना औरतें, अल्लाह अकबर, दुनिया हमेशा वही चाहे वही सिखाना है जो आम दिनों में, लेकिन रमजान में इसलिए नियत में उठी कि शौहर है, बच्चे हैं, मैं खुद हूं, हमें शहर पकाना है, अल्लाह अकबर। ओ बेचारी गर्मी में किचन में खड़ी है और उधर अल्लाह इन्नल्लाहु मलाइकतहु युसल्लून अलल मुतसहिरीन, अल्लाह ताला सहर पकाने वाले, सहर करने वाले, सहर के लिए जगाने वालों पर अल्लाह और फरिश्ते अपनी रहमतें, अल्लाह रहमतें नाजिल करता है, फरिश्ते दुआएं, अल्लाह ताला ये बंदी किचन में पका रही, अल्लाह ताला इसकी मगफरत और बख्श, अल्लाह ताला ये उठा है, थका मादा सो रहा था, अभी सहर कर उठा है तेरे अजर सवाब की नियत से, अल्लाह ताला इसकी मुरादें पूरी कर दे। कितनी खुशनसीबी है कि औरतें किचन में हो, मर्द उठ रहा है मुसाफ कर रहा है सहर करने के लिए, और उधर अल्लाह ताला रहमतों का दरवाजा खोले है और रहमत के फरिश्ता तो आसमान के फरिश्ते उसके हक में दुआएं मगफरत और रहमत कर रहे हैं। तो इंसान को चाहिए कि एक एक मिनट, यानी एक इंसान किचन में भी खड़ा है जब भी अल्लाह ताला की रहमतों से खाली, एक एक लम्हा, एक एक मिनट क्या होना चाहिए? एहतसाब। नंबर दो, क़याम रमजान, माह रमजान का रोजा, माह रमजान का क़याम। रात में तरावी की नमाज पढ़ते हैं दोस्तों, इसको जाये न होने दें, ये क़याम रमजान का खास एहतमाम करें। दुनियादारी तो चलती ही रहती है, चलो आम दिनों में तहज्जुद सारी रात सोते हो तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ते, रमजान के महीने में अल्लाह के रसूल सल्लम ने उम्मत पर मेहरबानी करते हुए उसी नमाज को फजीलत आखिरी वक्त से भी ज्यादा फजीलत किसमें करार दे दिया है? अव्वले लैल में बाजमात नमाज तरावी पढ़। नबी अलैहिस्सलाम साहब फरमाते हैं, मन काम रमजान ईमान वहतसाबा गुफिर लहू के मियाद कदमा मिन ज़म्बी, जो माह रमजान का क़याम करता है, रात में नमाज पढ़ता है, इबादत करता है, पिछली जिंदगी के सारे गुनाह माफ कर देते हैं। नंबर तीन, तिलावत कुरान का अहतमाम। नबी अलैहिस्सलाम साहब के पास जिब्राइल अमीन माह रमजान में आते थे और बराबर पूरे रमजान पर कुरान का दौर करते थे। इससे पता चल गया तिलावत कुरान से बड़ा कोई अमर हो होता तो अल्लाह ताला जिब्राइल अमीन को उसके लिए भेजते, लेकिन जिब्राइल अमीन को अल्लाह ताला रोजाना रमजान के हर रात ड्यूटी लगा रखी है, तुम्हें जहां तुमको मोहम्मद सल्लम के पास जाना है, उनके पास जा पैगाम पहुंचा के नहीं आना है, उनके साथ बैठ करके कुरान का दौर करना, अल्लाह अकबर तिलावत करना है। इसका मतलब है कि कुरान नफली इबादतों में कुरान से बड़ी इबादत नहीं, इसलिए तिलावत कुरान का एहतमाम हो। नंबर चार, उमरा करना। क्या करना? अल्लाह के रसूल ने फरमाया, उमरतुन फी रमजान तादिलु हज्जतम मई, जो उमरा रमजान में, जो रमजान में उमरा करता है, मेरे साथ उसे हज करने के बराबर सवाब मिलता है। नंबर पांच, सदका खैरात करना। क्या करना? सदका खैरात करना। सदका खैरात करना इसकी कई शक्लें। नंबर एक, खाना खिलाना रोजेदारों को, हाजतमंदों को, मुसाफिरों को, समझ गया, खाना खिलाना, और इन नेक लोगों की निशानी है। वयुतइमून अत्ताम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। बाद रवायतों में नबी अलैहिस्सलाम से पूछा गया, या रसूलल्लाह सबसे बेहतरीन सदका खैरात क्या है? आपने फरमाया रमजान का है। इसी तरह से मेरे भाइयों, नंबर छह, एतकाफ करना। क्या करना? एतकाफ, खास तौर से माह रमजान के आखिरी अशरे का एतकाफ करना, जिसमें लैलतुल कदर है। नबी अलैहिस्सलाम बराबर एतकाफ करते रहे। नंबर सात, कसरत से दुआ करना रमजान में। दुआ करना, दुआ पूरे रमजान के दिनों में अल्लाह ताला दुआ कबूल करता है। सुना होगा, तीन किस्म के आदमी हैं जिनकी दुआ रद्द नहीं होती,
जिनमें एक मजलूम की बददुआ, आदिल बादशाह की दुआ, वदअतु साइम हत्ता युफ्तिरा, सहर करने के बाद से लेकर के रोजेदार जब तक इफ्तार ना कर ले, पूरे दिन में जब भी दुआ मांगता है अल्लाह उसकी दुआ को रद्द नहीं करते। फिर खास तौर से अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, इफ्तार करने के लिए बैठता है तो उस वक्त भी दुआ मांगता है तो अल्लाह उसकी दुआ को रद्द नहीं करते। आई बात समझे? ये 7 आमाल हैं। अब इसके बाद नमाज होगी और नमाज के बाद इंशाल्लाह एक और मजमून है जिसका उन्वान है रमजानी या रब्बानी।